खांसी से है परेशान तो श्रिष्मा का कफ सिरप है आसान समाधान। श्रिष्मा कफ सिरप। अक्सर खांसी के सिरप में अल्कोहल का यूज किया जाता है, जिस वजह से आप इनडायरेक्ट तौर पर अपने बच्चों या परिवार को अल्कोहल दे रहे हैं। मगर श्रिष्मा कफ सिरप में है तुलसी शहद अदरक का प्राकृतिक फॉर्मूला, जो है पूरी तरह अल्कोहल फ्री और खत्म करे आपकी खांसी, कोल्ड, सोर थ्रोट को तुरंत, वो भी प्राकृतिक शक्तियों से। खांसी हो या कोल्ड, श्रिष्मा कफ सिरप है गोल्ड। तो अब से ध्यान रखिएगा, परिवार में किसी को खांसी, कोल्ड, सोर थ्रोट हो तो सबसे पहले श्रिष्मा कफ सिरप। भरोसा पक्का है। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.srishma.com।